Dear students, today we will discuss some important question answers of chapter number 2, Kings, Farmers and Towns. So see, first question is here. I have collected some important questions and today we will discuss about that questions in this video. So first, number 1 question is that, discuss the notions of kingship that developed in the post-Mauryana period. Okay, so post-Mauryana period and pre-Mauryana period, about that already you have know. So in the we will discuss the answer of this question. So see, during Mauryana period, the idea of kingship got monarchs with divine theory of state. Okay, so see, important points is here. Us samay mein, Mauryana period mein, किंगशिप में मतलब एक तो डिविनिटी था, एक तो डिवाइनिटी था जो कि उसी को, उसी थ्योरी को स्टेट में यूटिलाइज किया गया था और मोनार्क्स खुद को एक तो स्पिरिचुअल अथॉरिटी के हिसाब में खुद को मतलब पब्लिश किए थे उस समय में. सो इन द पोस्ट मौर्याना एज, इफ यू विल सी, द आइडिया ऑफ किंगशिप गॉट मोनार्क्स विद द डिवाइन थ्योरी ऑफ स्टेट एंड नाउ द मोनार्क्स बिगन टू टॉक अबाउट डिवाइन सैंक्शन टू रूल द पीपल. सो वी विल डिस्कस अबाउट in this question about the Kushan kings and also the Gupta rulers. So Kushan kings means who were they and why that name is given here during the period of post Mauryana period mein kaisa develop hua tha kingship notion. To usme king Kushan kings ke bare mein thoda important points yahan pe discuss karenge pehle. So first point is that inspired by the Chinese rulers. Number 2 point, son of god. Number 3, introduced the coins. Okay, so Kushana kings, they were called themselves the Devaputra, means son of god. So first we will see who were they, and who were they means they were inspired by the Chinese rulers and who called themselves son of heaven. Matlab Chinese rulers ke madhyam se ye Kushana kings jo hai wo inspire hue the and ye central asia se bhi aaye the. वो ओरिजिनेटर और मतलब रियल इंडियन ओरिजिन वो नहीं है, बट दे वर इंस्पायर्ड बाय द चाइनीज रूलर्स. सेंट्रल एशिया से आकर के चाइनीज रूलर्स से इंस्पायर होने के बाद दे वर कॉल्ड देमसेल्व्स सन ऑफ हेवन ड्यूरिंग द टाइम एंड कुशान एंड आफ्टर दैट नेक्स्ट पॉइंट यू विल एक्सप्लेन अबाउट द सन ऑफ गॉड मीन्स कुशान किंग्स कॉल्ड देमसेल्व्स देवपुत्र मीन्स सन ऑफ गॉड. Number 3 point, introduced the coins. Different coins also introduced during the time. Historians feel this indicate that the Kushanas considered themselves godlike. वो लोग खुद को भगवान बोल के मतलब introduce किए थे लोगों के सामने. And some of the tribal republican states उस समय में reveal that one important point is here, they came to be beheaded and by their gods. So उनके नाम के हिसाब में ही बहुत कुछ coin पहले issue हुआ था. So introduce the coin means coin issues whose name उनके नाम पे. So number 2 point is that Gupta rulers. So here is also, it was one of the most important dynasty during the period of means during the post Mauryana period. Gupta rulers, Mauryana dynasty मतलब डिक्लाइन होने के बाद गुप्ता रूलर्स नाम का एक तो और एक तो पावरफुल डायनेस्टी आया था. सो गुप्ता रूलर्स के भीतर में हम लोग बहुत लोगों के नाम, बहुत पावरफुल एम्परर के नाम पढ़ चुके हैं. सो फर्स्ट वी विल सी सुपर ह्यूमन क्वालिटी, देन अल्लाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शंस, देन लिटरेचर, कॉइन्स एंड इंस्क्रिप्शंस. सो फर्स्ट, सेकेंड डेवलपमेंट ऑफ किंगशिप, ये फर्स्ट था कुशाण किंग, नंबर 2 में आएगा गुप्ता रूलर्स. मतलब ये सब क्या है ना, मौर्याना डायनेस्टी डिक्लाइन होने के बाद ये सारा डायनेस्टी पहले मतलब पहले इंडिया में क्रिएट हुआ था. तो किंगशिप, सेकेंड डेवलपमेंट ऑफ किंगशिप इज फाउंड ड्यूरिंग द गुप्ता डायनेस्टी एंड इट वॉज ए पीरियड ऑफ लार्ज सीज स्टेट्स. सच स्टेट्स वेर डिपेंडेंट ऑन सामंतस. फर्स्ट सामंतस के ऊपर में लोग डिपेंड थे, देन समटाइम्स वी बिकेम पावरफुल एनफ एंड टू अनसर्व द पावर ऑफ किंग्स टू. ओके, एंड आफ्टर दैट द सुपर ह्यूमन क्वालिटी, हाउ वी विल एक्सप्लेन अबाउट दैट, बिकॉज द गुप्तास एडेड अदर एपिथेट्स क्लेमिंग फॉर देमसेल्व्स सुपर ह्यूमन क्वालिटीज व्हिच रेज्ड देम ऑलमोस्ट टू द लेवल ऑफ गॉड्स एंड इन फैक्ट द मीन्स हम लोग अभी देखेंगे चंद्रगुप्त, देखो चंद्रगुप्त मौर्य एंड
एंड समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त फर्स्ट चंद्रगुप्त फर्स्ट समुद्रगुप्त एंड चंद्रगुप्त सेकंड दे वेर कमिंग अंडर द गुप्ता डायनेस्टी। सो उस समय में ह्यूमन क्वालिटी भी बहुत अच्छा था लोगों के भीतर में, क्योंकि ना गुप्ता पीरियड को गोल्डन पीरियड बोल के बुलाता है हमारा एंशियंट इंडिया के समय में। गुप्ता डायनेस्टी इज कॉल्ड ए गोल्डन पीरियड, व्हाई मीन्स एलाबोरेट दिस, इट इज ऑल्सो वन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। सो लाइक दैट यू विल एक्सप्लेन देन अलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन अबाउट दैट ऑल्सो यू कैन राइट। आई थिंक इट वॉज रिटन बाय हरिसन, ही वॉज द कोर्ट पोएट ऑफ समुद्रगुप्त एंड समुद्रगुप्त ऑल्सो नेपोलियन इन बोल के खुद को मतलब टाइटल दिए थे। एंड द रीजन फॉर द किंग्स हु बिलोंग टू स्मॉल मोनार्की एंड चीफटेनशिप देन द सातवाहनास क्लेम डिवाइन स्टेटस इन पोस्ट मौर्याना पीरियड। उसके बाद भी सातवाहना नामक नाम का एक डायनेस्टी भी आया था। ओके सो लास्ट में लिटरेचर कॉइन एंड इंस्क्रिप्शन, इसके बारे में तो यू कैन नाइसली एलाबोरेट आई थिंक। ओके सो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट व्हाट वाज द ब्रीफ अकाउंट ऑफ अशोकास धम्म। देखो इफ दैट क्वेश्चन विल ट्विस्ट देन ऑल्सो यू विल राइट लाइक दैट, अंडरस्टूड। धम्म वर्ड्स और अशोकास धम्म के बारे में कुछ भी क्वेश्चन आएगा तो लाइक दैट यू कैन एलाबोरेट। इंपोर्टेंट 3-4 पॉइंट्स हियर इज गिवन। सो अशोकास धम्म, देखो अशोका यूज दैट इंस्क्रिप्शन टू प्रोक्लेम व्हाट ही अंडरस्टूड टू बी धम्म। धम्म मीन्स व्हाट, धम्म मीन्स बिकॉज अशोका ही अडॉप्टेड बुद्धिज्म फर्स्ट बिकॉज ही कंप्लीटली इंस्पायर्ड बाय बुद्धिज्म, देन he emphasized after the Kalinga war he emphasized to the code of morality the aspect of dharma, jaisa ki dharma jo word hai na dharma word se hi create hua hai, which he emphasized it was the code of morality, it naitikta manavikata ke upar mein importance diye the after the Kalinga war Ashoka ne, and it was a system of religion and he destroyed the barriers which detached one sect from another। बैरियर्स मीन्स क्या है ना, जो कि प्रतिबंधक था उसको वो हटाए थे एक सेक्ट एक जाति और एक दूसरे जाति के साथ कैसा मतलब डिटैच होना हो जाते हैं और टीचिंग और टॉलरेंस कैसा धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो इसी के भीतर में जो बैरियर्स था उसको वो डिस्ट्रॉय कर दिए मतलब हटा दिए थे अशोका ने। सो ही एम्फसाइज टू द कोड ऑफ मॉरालिटी। नंबर टू, ये फर्स्ट पॉइंट में भी लिख सकते हो, फर्स्ट पॉइंट इट में भी आई थिंक डॉक्टर बुद्धिज्म, देन यू विल राइट अबाउट एम्फसाइज टू द कोड ऑफ मोरालिटी नंबर टू में। देन नंबर थ्री, ये जो अशोका धम्म जो प्रोपागेट मीन्स द इंट्रोड्यूस हुआ था टू प्रोपागेट प्रॉपरली मीन्स एक्सपांड दैट थीम्स ही एंगेज धम्म महामतस। धम्म महामतस मीन्स हु वर दे एंड व्हाट वाज देयर रोल्स, आल्सो वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। धम्म महामतस मीन्स अशोका क्रिएटेड ए क्लास ऑफ स्पेशल ऑफिसर्स, एक ठो ऑफिसर ग्रुप निकाले थे जिसको नाम दिया गया था धम्म महामतस, मीन्स ओनली दे विल स्प्रेड अबाउट द धम्म मीन्स द राइटियस कोड ऑफ द कंडक्ट राइटियस लिविंग पैथ को वो इंट्रोड्यूस करने के लिए और प्रोपागेट करने के लिए प्रचार करने के लिए सारा पृथ्वी में प्रचार करने के लिए जो स्पेशल ऑफिसर कैडेट को अपॉइंटमेंट दिए थे दे वर नोन एज द धम्म महामतस। देन नंबर फोर पॉइंट इज दैट स्प्रेड थ्रू आउट द वर्ल्ड। ओके इसके बाद लास्ट में लाइक दैट यू कैन एक्सप्लेन ही बुद्धिज्म completely spread throughout the world only means by Ashoka. Okay, means he also sent his son and daughter to Sri Lanka, and also that Dhamma Mahamatas means that special category officers also spread that Dhamma about the means about Buddhism throughout the world. Iske baad matlab Buddhism ka aur bahut acha se spread hua tha matlab pura world mein. Like that you can explain. Number three question about the what does Ashokan inscription, okay, tell about the Mauryas. Ashokan inscription tell about the Mauryas. So how you can elaborate this question? See, what does Ashokan inscriptions tell about the Maurya? Ashokan ka inscription mein, kyunki na Maurya dynasty mein khali Ashoka nahi the. He only one of the powerful emperor, but Ashoka ko chhodke bhi bahut sare ruler the us samay mein. बिंदुसार से लेकर के बहुत जन थे, लेकिन अशोका ही बिकेम ए
पावरफुल एम्परर. सो अशोकान इंस्क्रिप्शन में से हमको मौर्यस के बारे में क्या इंफॉर्मेशन मिलता है. सो वी विल डिस्कस नाउ अबाउट द क्वेश्चन. नंबर फर्स्ट पॉइंट इज दैट रॉक एंड पिलर इंस्क्रिप्शंस. वी कैन एलाबोरेट दिस वन बिकॉज डिफरेंट काइंड्स ऑफ द सोर्सेस वी कैन वी गॉट एंड वी यूज टू बी नोन अबाउट द मौर्यस बाय द हिस्टोरियन हिस्टोरियंस इंस्क्रिप्शंस. मतलब जो हिस्टोरियंस जो इंस्क्रिप्शंस को फाइंड आउट किए थे मौर्य डायनेस्टी के बारे में और अशोका का इंस्क्रिप्शन से हमको वो चीज जो कि रॉक और पिलर इंस्क्रिप्शंस बहुत कुछ मिला था. और ये जो रॉक और पिलर इंस्क्रिप्शन में से ये जो नेक्स्ट थ्री पॉइंट्स जैसा कि ये फाइव इंपोर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स एक्सटेंशन ऑफ मौर्याना एम्पायर इंपोर्टेंट ट्रेड रूट्स ये सब हमको पता चला. सो फर्स्ट वी विल डिस्कस फाइव इंपोर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स. Some one student also asked me about the political centers of Mauryan. So like that you can explain. So five important political centers mein kon kon sa tha. Number one is that Pataliputra. It was the capital. Then Takshila. Then Ujjaini. Tosali and Subarnagiri as the provincial centers. Okay. So important five important political center mein se aayega Pataliputra, Takshila, Ujjaini, Tosali and Subarnagiri. That five important political centers during that time. Then and also as well as the provincial centers. Then number three point is that extension of Mauryana Empire. Extension of Mauryana Empire is brought in light from present day northwest frontier provinces, province of Pakistan to Andhra Pradesh. मतलब कहां से कहां तक वो स्प्रेड हुआ था मौर्याना एम्पायर. इट वाज मींस अकॉर्डिंग टू द अशोकान इंस्क्रिप्शन. अशोकान इंस्क्रिप्शन जो बताता है मौर्याना एम्पायर इट वाज एक्सटेंडेड फ्रॉम नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर मींस प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान टू आंध्र प्रदेश. वो पाकिस्तान से लेकर के आंध्र प्रदेश तक उस समय में फैला था. अब आंध्र प्रदेश ओडिशा को भी कवर किया था एंड ऑल्सो उत्तराखंड. ये सब एरिया को लेकर के मौर्याना एम्पायर स्प्रेड हुआ था. देन इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट्स. इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट्स में भी वी कैन राइट बिकॉज व्हाई अकॉर्डिंग टू द अशोकान इंस्क्रिप्शन ए पावरफुल कंट्रोल वाज इन नियर बाय एरियाज ऑफ कैपिटल एज वेल एज प्रोविंशियल सेंटर्स एंड ड्यूरिंग द टाइम तक्षशिला एंड उज्जैनी वेर सिचुएटेड ऑन ट्रेड रूट्स. जो कि हम लोग अभी फाइव इंपोर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स में अभी पढ़े जो फाइव नेम्स इंपोर्टेंट फाइव पॉलिटिकल सेंटर्स नेम. सो एमंग देम तक्षशिला एंड उज्जैनी इट वॉज दैट टू प्लेसेस वेर सिचुएटेड ऑन द ट्रेड रूट्स. क्योंकि ना ट्रेड रूट्स के लिए वो दोनों जगह बहुत इंपॉर्टेंट था बिकॉज नियर द कोस्टल एरिया इट वॉज सिचुएटेड. Understood? I think clearly you understood about that questions, three important questions. So now we'll discuss that last and also one of the most important question. It is that describe the sources which have been used to reconstruct the history of Mauryana Empire. So here is also four points. Already we have discussed it was that points. So first one is that Megasthenes Indica. नंबर टू कौटिल्यस अर्थशास्त्र. नंबर थ्री विशाखा दत्त मुद्रा राख्यास. नंबर फोर बुद्धिस्ट जैनस एंड पुरानिक लिटरेचर्स. सो फर्स्ट वन इज दैट मेगास्थेनिस इंडिका. ओके बिकॉज ड्यूरिंग द टाइम मेगास्थेनिस मीन्स ही वाज ए ग्रीक एम्बेसडर एंड ही वाज द ड्यूरिंग एंड ऑल्सो ही केम टू ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य. ओके चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ही मीन्स that Greek ambassador came to Chandragupta Maurya's court and also he was written that most important book about Indica. That name was Indica and about the India he written so many important themes. So we can know means it is also one of the most important source. Number two, already we have know that about Kautilya means about Chanakya and how the Mauryana dynasty set up by Kautilya's already we have discussed. So Kautilya's Arthashastra. Kautilya, he was the minister of Chandragupta Maurya. He was one of the scholar and also he was written about the politics of the of a state or of a country. And that themes
means published in the placed in that book in his book that was the Arthashastra. Arthashastra. So which were probably composed by Kautilya means he was Chanakya and also the another name was Vishnugupta. Okay, so in his book Arthashastra. Then Visakha Datta Samudra Rakhyas. Here is it is also one of the most important book. That book provides us about the information of decline of Nanda dynasty. Nanda dynasty ko kaisa decline karne ke baad Maurya dynasty establish hua tha. About that topic, Visakha Datta written in his book Mudra Rakhyas. Then last point it is that Buddhist, Jainas and Puranic literatures, and from that spiritual themes and spiritual thought and also some Puranic literatures also we can know. Means it was also it is one of the special means most important sources which have been used to reconstruct the history of Mauryan Empire. Means there are so many Sanskrit literary work was also done during the time, and the other valuable sources are the inscriptions of Asoka. Yes, I forgot. You can also add number 5 question that is the inscription of Asoka on rock and pillars. Okay, means 5 important points you can write in this question. Understood? Last point is that don't forget to write Asoka's inscriptions on rocks and pillars. इसी पांच चीज में से हमको पता चलता है कि मौर्यन डायनेस्टी ये पांच सोर्सेस में से हमको पता चलता है कि मौर्यन डायनेस्टी कैसा रिकंस्ट्रक्ट हुआ था. मींस वन ऑफ द मोस्ट वैल्यूएबल थीम्स एंड समरीज रिटन इन दैट बुक इन दैट पॉइंट्स. ओके, सो आई थिंक यू क्लियरली अंडरस्टूड अबाउट दैट क्वेश्चंस द डिफरेंट 4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस. सो सिंसियरली यू हैव टू वॉच टिल द एंड. And the next video, I will discuss with you another important points, another important questions. Okay, till then, bye.